तो स्वागत है आपका रजनी ब्लॉग्स में। आज मैं आपको चिकन चिल्ली बनाकर दिखाने वाली हूँ। ये चिकन चिल्ली मैंने इसमें थोड़ा अदरक लहसुन मिर्चा का पेस्ट और सोया सॉस डाल के रख दी थी। अभी इसमें मैं एक अंडा डालूँगी, अंडा, थोड़ा चिली सॉस, थोड़ा अरारोट और थोड़ा मैदा, थोड़ा सेजवान सॉस, इसको मिक्स कर दे रही हूँ। अच्छी तरह से मिक्स करना है इसको। अच्छी तरह से मिक्स कर दें। अच्छी तरह से इसमें थोड़ा रेड चिल्ली कलर भी डाल दिए हैं। अब इसको एक एक करके फ्राई करेंगे। हो रहा है कढ़ाई में ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये खराब हो सकते हैं, अच्छे से फ्राई नहीं होंगे फिर। तुम्हारा अंधेरा हो रहा है बाबू। इसको पलट देंगे, इसको दोनों तरफ से अच्छी तरह से रेड कलर करके इसको फ्राई कर देंगे। देख सकते हैं आप, इस तरह का कलर हो चुका है इसका, इस तरह का कलर। अब इसको कढ़ाई से निकाल लेंगे। और इसी तरह हम अपनी सारी चिकन चिल्ली के पीस को फ्राई कर लेंगे। फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करके निकाल लेंगे। इसमें बचा हुआ ज़्यादा तेल है, इसको इसमें निकाल दिए हैं। और ये फ्राई करने के लिए शिमला मिर्च, प्याज, हरा मिर्च, लहसुन और ये अदरक। सबसे पहले तेल में लहसुन को डालेंगे और फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हरी मिर्च को डाल करके फ्राई कर लेते हैं। इसको
इसको मिर्च को थोड़ा निकाल देंगे हम। उसके बाद इसमें अदरक को डालेंगे। अदरक को थोड़ा फ्राई कर लेते हैं और थोड़ा फ्राई करने के बाद अदरक को भी निकाल लेंगे। उसके बाद थोड़ा फ्राई कर लेंगे इसको। अच्छे से फ्राई कर देंगे। चिली सॉस डालेंगे, शेजवान चटनी डालेंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा सोया सॉस डालेंगे, टोमेटो सॉस डालेंगे, और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसको मिलाने के बाद ये हमारा फ्राई किया हुआ चिकन चिल्ली का पीस इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। मिक्स करेंगे। इसमें फ्राई किया हुआ मिर्च, अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा हम रेड चिली कलर डालेंगे। रेड चिली कलर डाल के इसको मिला लेंगे। इसके बाद 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर में पानी डाल करके और इसमें डाल देंगे। अब मैं आपको चिकन चिल्ली सर्व करके दिखाती हूँ कि कैसी बनी है हमारी चिकन चिल्ली। ऐसे ही कैसी लगी चिकन चिल्ली हमारी, ये आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। और क्या आपको रेसिपी देखनी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। कैसी लगी मेरी वीडियो, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू। और बेल आइकन को भी दबाएं, वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।